और ये आप देख सकते हैं कि हमारे पीछे ये पार्क की धुलाई हो रही है, मतलब ये लोग धुलाई कर रहे हैं, पार्क की सफाई कर रहे हैं। माशाल्लाह यहाँ पे साफ़ सफाई का बहुत बढ़िया ख्याल रखा जाता है। देखिए कैसे सफाई हो रहा है मशीन से, पानी के साथ बिल्कुल कैसा चमक रहा है। और इनकी गाड़ी है ये, मतलब ये गाड़ी। और ये कितना बेहतरीन जगह है ये माशाल्लाह, ये सऊदी अरबिया का काफ़ी बेहतरीन जगह है। और यहाँ पे 24 घंटा साफ़ सफाई का काम चलते रहता है, साफ़ सफाई धुलाई का। ये पार्कों की धुलाई हो रही है। हमारे यहाँ तो ऐसे ही कचरा खा के कचरा लोग फेंक देते हैं, लेकिन यहाँ पे देखिए कितना सेफ्टी है और कितना बेहतरीन है। ये चाचा हमारे खड़े हुए हैं यहाँ पे, साफ़ सफाई के लिए मुस्तैद रहते हैं यहाँ पे लोग।